माशाल्लाह माशाल्लाह, इसको बोलते हैं लटकन। माशाल्लाह से 100% गुलाबी, ब्यूटीफुल लटकन, ब्यूटीफुल कलर कॉम्बिनेशन, ब्यूटीफुल बॉडी लेंथ, ब्यूटीफुल चलने का अंदाज। अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह, ब्यूटीफुल। एक तरफ मोहब्बत और एक तरफ सिर्फ छोड़ने की देर, और बच्चा दो पैर पे खेले। ये होता है असल कोटे पालने का और पसंद करने की वजह। माशाल्लाह, बच्चा मोहब्बती भी हो और गर्म भी हो, खेलता हुआ भी हो। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ये जो नगीन आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं, इस बच्चे का नाम पिंक गोल्ड है। माशाल्लाह से 8 दांत फ्रेश, 40 इंच प्लस हाइट, अप्रॉक्सीमेट 80-85 kg। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, इसको बोलते हैं मोहब्बत। कुर्बानी के जानवर से मोहब्बत करना एक इबादत से कम नहीं। बस दिल से दुआ है कि परवरदिगार मेरे भाई की नीयत और कुर्बानी कबूल करें और इसका जज़ाए खैर अता करे दुनिया और आखिरत में। At last, thank you very much for watching this video and take care. Allah Hafiz.